Hello, my friends. This video is for the junior doctors and my beloved students and colleagues. अभी ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ इसमें हम लोग एक बहुत अच्छा जानकारी देने जा रहा हूँ। जैसे एक डॉक्टर टेथोस्कोप कैसे यूज़ करता है, ऑस्कल्टेशन चेक कैसे होता है। टेथोस्कोप हम लोग चेस्ट में चेक करता है, कैसे करता है इसमें बाय ऑस्कल्टेशन जो क्लिनिकल टेस्ट होता है बाय टेथोस्कोप ये कैसे किया जाता है। लेकिन आज मैंने लंग का बारे में बताएंगे। लंग्स ऑस्कल्टेशन बाय टेथोस्कोप कैसे किया जाता है। पहले ऑस्कल्टेशन का बारे में थोड़ा मैंने बताना चाहूँगा। ऑस्कल्टेशन क्या है? ऑस्कल्टेशन इज लिसनिंग टू द साउंड of the body during a physical examination by using a stethoscope. Auscultation is listening to the sound of the body during a physical examination by using a stethoscope. अभी स्टेथोस्कोप का थ्रू मैं स्टेथोस्कोप गले में लगा के दिखाता हूँ ये कैसे होता है, क्योंकि स्टेथोस्कोप का ऑस्कल्टेशन का यह स्टेथोस्कोप होना ही चाहिए, है ना बंधु। तो इसका बारे में मैंने एक पेशेंट, जैसे कोई पेशेंट से उसका टेथोस्कोप थ्रू हम लोग क्या क्या देखते हैं, लंग्स देखते हैं, हार्ट देखते हैं, इवन दो इंटेस्टाइन भी चेक करते हैं। अभी मैंने आज आप लोगों को दिखाएंगे लंग ऑस्कल्टेशन बाय टेथोस्कोप कैसे किया जाता है। अभी इसका साउंड क्या क्या होता है, कौन सा साउंड नॉर्मल है, कौन सा साउंड एबनॉर्मल है, कैसे आप लोग चेक करेंगे, कैसे आप लोग समझेंगे। ये वीडियो स्पेशली फॉर न्यू कमर के लिए है, फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ विदाउट एनी साउंड, जस्ट आपको थियोरिकली समझाने का कोशिश कर रहा हूँ। मैंने अभी लंग साउंड को दो डिवाइड में पार्ट किया। एक होता है नॉर्मल साउंड, एक होता है एबनॉर्मल साउंड। अभी नॉर्मल साउंड और एबनॉर्मल साउंड क्या होता है? अभी नॉर्मल साउंड में तीन पार्ट होता है, एक वेसिकुलर साउंड, एक बॉन्कियल साउंड और बॉन्को वेसिकुलर साउंड। तीन पार्ट है, एक वेसिकुलर साउंड, बॉन्कियल साउंड और बॉन्को वेसिकुलर साउंड। एबनॉर्मल जो साउंड होता है उसका भी चार पार्ट है, उसमें क्या क्या पार्ट है वो मैं बताएंगे। पहले पार्ट में देखना है कॉन्टीन्यूअस साउंड होता है, कॉन्टीन्यूअस साउंड, उसको जैसे हुईज होता है, रोंकाई होता है, इसको कॉन्टीन्यूअस साउंड बोलता है। और एक होता है डिसकॉन्टीन्यूअस साउंड, और एक होता है क्रैकलिंग्स जो होता है, क्रैकल्स जो होता है उसको बोलता है। और 4 नंबर होते हैं प्लूरल एरिया में एक राबिंग साउंड होता है। तो ये एबनॉर्मल साउंड है। तो एबनॉर्मल साउंड में कॉन्टीन्यूअस होता है, एक डिसकॉन्टीन्यूअस होता है, कैकल्स होता है और प्लूरल राब होता है। और नॉर्मल में वेसिकुलर, ब्रोंकियल, ब्रोंको वेसिकुलर होता है। अभी क्वेश्चन है सर व्हाट इज़ वेसिकुलर साउंड, कैसे हम लोग जानेंगे? वेसिकुलर साउंड में क्या होता है, इंस्पिरेशन एक्सपिरेशन जब हम लोग करते हैं, पेशेंट जब करते हैं, लेते हैं, उसमें कोई गैप नहीं रहेंगे, नो गैप बिटवीन इंस्पिरेशन एंड एक्सपिरेशन। एक लॉन्ग ड्यूरेशन इंस्पिरेशन फेज होगा और एक शॉर्ट ड्यूरेशन एक्सपिरेशन फेज रहेगा। लॉन्ग ड्यूरेशन इंस्पिरेशन फेज रहेंगे और साथ में एक शॉर्ट एक्सपिरेशन फेज रहेगा। इसमें क्या होता है, जनरेट करता है सेगमेंटल लोबार, जो लोबार एरिया एयरवेज है लंग का अंदर, हाँ वो जनरेट करता है। ये जनरेट कौन करता है? सेगमेंटल लोबार एयरवेज, जो लंग का अंदर जो एयरवेज है वो जनरेट करता है। इसमें एक्चुअल साउंड क्या होता है? लो पिच साउंड आता है। इसमें क्या होता है? लो पिच साउंड। अच्छे से ध्यान से सुनिए। तो वेसिकुलर साउंड में इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन जब हम लोग करते हैं, लेते हैं, इंस्पिरेशन एक्सपिरेशन, इसमें कोई गैप नहीं रहेगा। एक लॉन्ग ड्यूरेशन इंस्पिरेशन फेज, एक शॉर्ट ड्यूरेशन एक्सपिरेशन फेज रहेंगे। ये जनरेट करता है कहाँ से? मतलब लोबार एयरवेज से, लंग का जो लोबार एयरवेज वहाँ से। और एक लो पिच साउंड होता है। 2 नंबर क्या है? ये सब नॉर्मल है। 2 नंबर क्या है? ब्रोंकियल। ब्रोंकियल क्या है? ब्रोंकियल में इंस्पिरेशन एक्सपिरेशन में गैप रहेंगे। ब्रोंकियल में इंस्पिरेशन
और एक्सप्रेशन, इसका बीच में गैप रहेगा। एक लॉन्ग ड्यूरेशन एक्सप्रेशन एक्सप्रेशन फेज रहेगा। जब इंस्पिरेशन लेंगे और एक्सप्रेशन करेंगे, एक्सप्रेशन, तो उसमें एक लॉन्ग फेज रहेगा। इसमें क्या आता है, हाई पिच साउंड आएगा, हाई पिच साउंड। ये जनरेट करता है कहाँ से ना, तो द स्किन ऑफ ट्रैकिया एंड लैरिंग्स का जो एंटीरियर पार्ट है वहाँ से जनरेट होता है, जनरेट। और एक सर्वाइकल 7 ओथोरासिक सी जो स्पाइन है उसका भी पोस्टीरियर लेवल से भी ये हो सकता है। इसको बॉन्कियल जो साउंड बोलता है, ये सब नॉर्मल मैं बता रहा हूँ, ठीक है। ये नॉर्मल, ये प्रोड्यूस होता है कहाँ से, ये साउंड कभी कभी प्रोड्यूस होता है कहीं भी जगह से हो सकता है। इसका मतलब है, जब ये प्रोड्यूस होता है, इसका मतलब क्या बोलते हैं हम लोग इसको, लोबा निमोनिया। ये साउंड प्रोड्यूस एनी हुआर इट इंडिकेट लोबार निमोनिया। अभी 3 नंबर क्या है, बॉन्को वेस्कुलर लंग साउंड। बॉन्को वेस्कुलर लंग साउंड वो कैसे पाया जाता है, इंस्पिरेशन और एक्सप्रेशन दोनों इक्वल होता है इन दिस स्टेज। इसका इंटेंसिटी एंड ड्यूरेशन, इसका इंस्पिरेशन एंड एक्सप्रेशन बोथ आर इक्वल इन इंटेंसिटी एंड ड्यूरेशन। इसमें क्या होता है, एक लाउडर साउंड होता है, बहुत लाउडर साउंड होता है। जैसे वेस्कुलर साउंड में साउंड होते थे उससे भी ज़्यादा साउंड होगा, लाउडर साउंड होगा। ये ज़्यादातर कहाँ सुना जाता है, ये हार्ड ऑन द पैरास्टर्नल एरिया में, पैरास्टर्नल एरिया में ये साउंड मिलती है हम लोगों को। हो गया बॉन्को वेस्कुलर साउंड। अभी आते हैं, कम टू द मेन, ये जो आप लोग चेक करते हो एबनॉर्मल साउंड। अभी एबनॉर्मल साउंड को कैसे चेक किया जाता है, अभी इसको बोलते हैं हुइजिंग साउंड या हुइज साउंड। हिज करता है ना, इसको हुइजिंग साउंड बोलते हैं। एक कॉन्टिन्यूस प्रोसेस होता है। एबनॉर्मल साउंड, हुइजिंग साउंड एक कॉन्टिन्यूस है। ये क्या है, कॉन्टिन्यूस है। इसमें एक हाई पिच साउंड होता है, बहुत तेज हाई पिच साउंड होगा। इसमें एक हिजिंग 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 साउंड होगा। इसका क्वालिटी क्या है, हिजिंग है। एक्सपीरेशन फेज में ये इसमें बहुत सारे ये साउंड आ सकता है। इसको बोलते हैं पॉलीफोनिक साउंड। पॉलीफोनिक साउंड प्रोड्यूस करता है एक्सप्रेशन फेज में। ये क्यों होता है, जब हम लोग का एयरवेज है लंग में, स्मॉल एयरवेज, उसमें ऑब्स्ट्रक्शन हो जाता है। वो ऑब्स्ट्रक्शन का वजह से क्या है, ये हुई साउंड आता है। ये हुई साउंड वैराइटीज ऑफ हुई साउंड होता है। इसका तेज होता है, हिजिंग होता है। ये कब होता है, बहुत पॉलीफोनिक साउंड प्रोड्यूस कर देता है। कुई सुई जा जी साउंड करते हैं। कहाँ से आता है, एयरवेज ऑब्स्ट्रक्शन से। लंग का जो स्मॉल एयरवेज है ऑब्स्ट्रक्शन से आता है। ये ज़्यादातर किस में पाया जाता है, ये साउंड पाया जाता है एजमा एंड सीपीओडी में पाया जाता है। ये साउंड किस में पाया जाता है, ज़्यादातर एजमा एंड पीसीओडी में पाया जाता है। अभी और एक साउंड है एबनॉर्मल साउंड, इसको भी बताना चाहूँगा। ये बहुत कॉमन साउंड है, जो देखना किसी को खांसी वगैरह होता है ड्राई खांसी में, रोंकाई। रोंकाई साउंड या रोंकी साउंड बोलता है। इसमें क्या, एक लो पिच साउंड होता है। इसमें लो पिच, एक गार्लिक, एक जैसे गार्लिक टाइप का, और स्नोरिंग क्वालिटी है। एक गर गर सी सी जा जा करता है गार्लिक, और स्नोरिंग क्वालिटी होता है। ये मोस्टली पाया जाता है क्या, जब आपका एक्सप्रेशन ज़्यादा चलता है। एक्सप्रेशन ज़्यादा चलता है, किस लिए चलता है एक्सप्रेशन ज़्यादा, जब आपका लार्ज एयरवेज है लंग में, लार्ज, उसमें स्मॉल था, इसमें लार्ज एयरवेज ऑब्स्ट्रक्शन हो जाता है और उसमें सिक्रीशन होने लगता है म्यूकस। इस वजह से पाया जाता है। किस में ज़्यादातर पाया जाता है, ब्रोंकाइटिस में भी पाया जाता है, एज वेल एज एजमा में भी पाया जाता है रोंकाई साउंड, ठीक है। अभी आता है क्रैकल साउंड। 3 नंबर एबनॉर्मल साउंड। अच्छा से ध्यान से सुनिए, मैं बहुत जल्दी कर रहा हूँ शॉर्ट वीडियो बनाने के लिए, इसलिए जल्दी जल्दी समझाने का कोशिश कर रहा हूँ। क्रैकल साउंड, क्रैकल साउंड कब कैसे पाया जाता है, ये जब इंस्पिरेशन करते हो, जब लेते हो, ये सुनाई देता है। कैसे, इसमें 2 टाइप होता है, एक है फाइन क्रैकल्स और क्वार्ट्स क्रैकल्स। एक फाइन क्रैकल्स एंड क्वार्ट्स क्रैकल्स। फाइन क्रैकल्स किसको बोलते हैं, जो हाई पिच होगा, नॉन पैल्पेबल होगा। एक हाई पिच होगा और पैल्पेबल नहीं होगा नहीं, इसमें पाया नहीं जाएगा। ये फाइन क्रैकल्स है।
इसको हाई पिच होगा, नॉन पैल्पेबल होगा। क्योंकि किस लिए होगा? सडनली एयरवेज का जो बंद मुख था वो खुल जाता है सडनली, ड्यू टू सडन ओपनिंग एयरवेज, ड्यू टू सडन ओपनिंग एयरवेज। तो इसमें क्या होगा? फाइन क्रैकल साउंड आएगा, हाई पिच होगा। ये नॉन पैल्पेबल है, याद रखना। ये किस में मिलती है? ये न्यूमोनिया में मिलता है। अगर न्यूमोनिया हो जाए या इडिमा हो जाए इन द लंग, इसमें भी होता है। अभी क्वार्ट्स क्रैकल साउंड, अभी ये क्या होता है? क्वार्ट्स क्रैकल साउंड, क्वार्ट्स क्रैकल साउंड होता है, लो पिच में होता है, लेकिन ये पैल्पेबल है, ये पैल्पेबल है। क्वार्ट्स क्रैकल साउंड लो पिच होगा लेकिन पैल्पेबल होगा। ये क्यों होता है? ये क्या होता है? जब एक्यूमुलेट होता है हम लोग का एयरवेज में, जब छोटा छोटा एयरवेज में, इसमें क्या सिक्रीशन एक्यूमुलेट हो जाएगा, ऑब्स्ट्रक्शन होगा, जम जाएगा सिक्रीशन, इसमें होता है। ये कब पाया जाता है? ये लेट स्टेज ऑफ न्यूमोनिया, न्यूमोनिया में, लेट स्टेज ऑफ न्यूमोनिया में कौन सा साउंड पाया जाएगा? क्वार्ट्स क्रैकल साउंड, लो पिच, पैल्पेबल, ड्यू टू एयर पैसेज थ्रू एक्यूमुलेटेड सिक्रीशन इन एयरवेज। ये कब मिलती है? लेटर स्टेज ऑफ न्यूमोनिया एंड इडिमा। आप लोग समझ पा रहे? मैंने छोटा छोटा चीज करके समझा रहा हूँ। और एक साउंड है, दिस इज द लास्ट साउंड इज एबनॉर्मल। इसको बोलते हैं प्लूरल रबिंग साउंड या रब साउंड, प्लूरल रब साउंड। ये कैसे प्रोड्यूस होता है? ये साउंड प्रोड्यूस होता है जब रबिंग इन्फ्लामेशन, साउंड प्रोड्यूस ड्यू टू रबिंग इन्फ्लामेट होता है। कहाँ? प्लूरल सरफेस में, जो लंग का जो प्लूरल सरफेस है उसमें ये प्रोड्यूस होता है, साउंड प्रोड्यूस होता है एक रबिंग टाइप का। ये डिजायर होता है जब होल्डिंग ब्रीदिंग को जब आप रुक दोगे, थोड़ी देर के लिए बंद कर दोगे तो ये डिजायर हो जाएगा। लेकिन ये फेज क्या है? इंस्पिरेशन और एक्सप्रेशन दोनों में ही मिलते हैं। फेज इंस्पिरेशन एंड एक्सप्रेशन दोनों में मिलता है। एक ग्रेटिंग साउंड बोलता है, ग्रेटिंग साउंड बोलता है। एक मेनली इसका नाम है प्लूरल रबिंग साउंड, बट ये साउंड जब प्लूरल सरफेस सूज जाता है, इन्फ्लेमेशन हो जाता है और थोड़ी देर के लिए जब आप बंद करोगे ब्रीदिंग को तो ये साउंड मिलती है। ये साउंड क्या होता है? इंस्पिरेशन एक्सप्रेशन दोनों में ही मिलती है, लेकिन थोड़ी देर बंद करना पड़ेगा आपको। जब होल्ड करोगे ब्रीदिंग को तो साउंड पाया जाएगा। एक ग्रेटिंग साउंड बोलता है। ये साउंड कब पाया जाता है? स्पेशली प्लूरिसी, प्लूरिसी इन द लंग, प्लूरिसी इन द लंग होगा तभी ये साउंड पाया जाएगा। तो आज मैंने थोड़ा लंग का बारे में टेथोप थ्रू जो आप लोग देखते हो, पेशेंट को चेक करते हो, तो कहाँ कहाँ पॉइंट है वो पॉइंट मैंने थोड़ा बताऊंगा कैसे आपको चेक करना है। मैंने यहाँ एक स्केच का माध्यम से आपको बता रहा हूँ, यहाँ एक स्केच दिखा रहा हूँ, मैंने आप लोगों के लिए ये बनाया। तो यहाँ स्केच का माध्यम से दिखाएंगे। देखिए अभी मैंने यहाँ फेफड़ों के लिए बनाया। देखिए लंग, दिस इज लंग ऑस्कल्टेशन फ्रंट, मैं फ्रंट दिखाया। ये जो है एक बॉडी बनाया, इसमें ये है। तो अभी मैंने यहाँ क्या दिखाया? एपेक्स ऑफ लंग। एपेक्स ऑफ लंग कहाँ है? ये जो दिस पॉइंट, जस्ट 1 इंच अबव द क्लेविकल। एक क्लेविकल है, एक क्लेविकल है, जस्ट यहाँ एपेक्स ऑफ लंग बोलते हैं, एपेक्स ऑफ लंग। और ये क्या दिखा मैंने? सुपीरियर लोब। ये क्या है? सुपीरियर लोब। ये लंग का एक लोब है, सुपीरियर लोब। ये मिडिल लोब, ये जो मिडिल लोब, ये इन्फीरियर लोब। 3 लोब रहता है, ठीक है, सुपीरियर, मिडिल और इन्फीरियर। सेम राइट एंड लेफ्ट बोथ साइड। अभी मैंने कहाँ कहाँ टेथोस्कोप लगाएंगे? हम लगाएंगे एपेक्स ऑफ लंग, जस्ट क्लाविकल जो जहाँ है, देखिए क्लाविकल जस्ट 1/2 इंच बीच में, यहाँ टेथोस्कोप लगाएंगे। फिर ये राइट में भी लगाएंगे, लेफ्ट में भी लगाएंगे, इसमें साउंड आपको मिलेगी। फिर सुपीरियर लोब, देखो सुपीरियर लोब में जस्ट जहाँ है ट्रैकिया, ये बाइफरकेट हुआ, ठीक इसी पॉइंट पे एक राइट एंड लेफ्ट। फिर मैंने यहाँ दिखाया मिडिल लोब, मिडिल लोब में भी देखिए यहाँ दिखाया। फिर मिडिल लोब, राइट एंड लेफ्ट। फिर इन्फीरियर लोब यहाँ दिखाया मैंने, फिर यहाँ दिखाया।
अभी इसको मैंने कुछ पॉइंट आपको यहाँ लिख के दिया, देखिए। पहले मैं टेथोस्कोप लेंगे, कहाँ देखेंगे, जैसे मैंने यहाँ ट्रैकिया दिखाया, यहाँ लैरिंग्स, थ्रोट है, यहाँ लैरिंग्स है, इसमें पहले आप टेथोस्कोप लगा के देख सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ लिखा थ्रोट लैरिंग्स, फर्स्ट नंबर। सेकंड कहाँ देखेंगे, राइट अपर लंग, राइट अपर लंग दिखाया आपको, यहाँ राइट अपर लंग। थर्ड में क्या दिखाया, फर्स्ट में राइट, फर्स्ट दिखाया थ्रोट, लैरिंग्स में देखना है। सेकंड में दिखाया राइट अपर लंग, फिर उसके बाद आ गया राइट मिडिल लंग, राइट मिडिल लंग, अच्छा से देख लीजिए, राइट मिडिल लंग। फिर लेफ्ट अपर लंग, लेफ्ट अपर लंग, लेफ्ट मिडिल लंग, फिर यहाँ राइट मिडिल लंग, फिर लेफ्ट मिडिल लंग, फिर इन्फीरियर मतलब जो लोब है उस जगह में दिखाया राइट एंड लेफ्ट। ये मैंने कुछ पॉइंट आपको दिखाया। हाँ, ये ऑस्कल्टेशन पॉइंट है स्पेशली इन द लंग एरिया। हाँ, सरफेस ऑफ एनाटॉमी में मैं बता रहा हूँ, बाहर से आप कैसे देखोगे, ए पॉइंट, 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 ए पॉइंट। तो ये राइट साइड, ये लेफ्ट साइड, इस टाइप आप लोग चेक कर सकते हैं। और बाकी मैंने जो क्या क्या साउंड नॉर्मल एबनॉर्मल मिला, उसका क्या नाम है, कैसे कौन सा बीमारी में पाया जाता है, कैसे चेक करता है, ये क्लिनिकल में आप लोगों को बताएंगे, लेकिन आज थोड़ा थियोरिटिकली आप लोगों को बताया। थैंक यू, धन्यवाद।